अगर आप गूगल पे अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं एंड उसमें अगर आपको दिक्कत आती है जिसमें आपको वॉइस नहीं आ रही है या फिर साउंड नहीं आ रहा है, जब आपका पेमेंट आता है तो उसकी आवाज़ नहीं आ रही है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं वो बताऊँगा। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए काफ़ी सारे लोग जो है हाँ, गूगल पे का नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी सारे लोग जो है गूगल जो मतलब गूगल पे है उसे यूज़ करते हैं, ठीक है। बट क्या होता है कि उसमें साउंड की इश्यू नहीं साउंड की इश्यू आ जाती है, हमें साउंड नहीं आती या फिर नोटिफ़िकेशन वगैरह हमें नहीं मिलती है जो कि आवाज़ आती है उस टाइप की। तो फ़ोन पे के अंदर जैसे आती है उस टाइप की अगर आप आवाज़ चाहते हैं, तो उसके लिए आपको जो है यहाँ पर देखिए गूगल पे फॉर बिज़नेस इस एप्लीकेशन को यूज़ करना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि अगर आपको कोई पेमेंट करता है तो वो डायरेक्टली आपको बताया जाता है कि इसके अंदर आपको इतना-इतना पेमेंट जो है रिसीव हुआ है। ठीक है? तो इसके लिए आपको गूगल पे बिज़नेस लगेगा। बाकी अगर आपके पास गूगल पे है नॉर्मल वाला और उसमें भी आपका जब कोई मैसेज वगैरह आता है तो नोटिफ़िकेशन नहीं आती है, देन आप एक बार अपना वॉल्यूम की चेक कर लीजिए ये ठीक है या अगर आपने साइलेंट पर लगा रखा है तो वो काम नहीं करेगा। बाकी आप प्ले स्टोर में जाकर इसे अपडेट करवा लीजिएगा। आपका जो गूगल पे है उसे एक बार आप अपडेट करवा लीजिए। इससे भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी क्योंकि अपडेट ना करवाने से भी दिक्कतें वगैरह आ सकती है। तो अपडेट ज़रूर इसे करवा लीजिए।